नमस्कार। मैं सुरेश पुष्पाकर इंडियन मीडिया वेलफेयर एसोसिएशन की तरफ से मन की चौपाल कवियों के साथ इस कार्यक्रम में आज जो हमारे साथ मंच पर उपस्थित हैं कविगण, उन सबका हृदय से स्वागत करता हूं अपनी ओर से भी और इंडियन मीडिया वेलफेयर एसोसिएशन की ओर से भी। तो सबसे पहले मैं आमंत्रित करना चाहूंगा हमारे साथ इस मंच पर सोमेश गुप्ता जी हैं। सोमेश गुप्ता जी, आपका हार्दिक अभिनंदन है इस मंच पर। वीणा वादिनी वरदे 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 प्रिय स्वतंत्र रव अमृत मंत्र रव भारत में भर दे भर दे भर दे भर दे काट अंध उर के बंधन स्वर महाजननी जो तेरमय निर्जर कलुष भेद कम हर प्रकाश भर जगमग जग कर दे वीणा वादिनी वरदे वरदे नव गति नव लय ताल छंद नव नवल कंठ नव जलद मंत्र नव नव नभ के नव विहग वृंद को नव पर नव स्वर दे स्वर दे स्वर दे स्वर दे वीणा वादिनी वरदे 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 वरदे। धन्यवाद सर। आपका बहुत बहुत धन्यवाद सुमेश गुप्ता जी। बहुत खूबसूरत सरस्वती वंदना के साथ आपने इस कार्यक्रम का आगाज किया। धन्यवाद धन्यवाद। इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा हमारे साथ इस मंच पर मौजूद हैं गुरदीप गुल जी। गुरदीप गुल जी, आपका हार्दिक स्वागत है इस मंच पर। मन की चौपाल के साथियों को मेरा सलाम, आदाब, सत श्री अकाल। तो मैं एक शेर अर्ज करूंगी सावन के हवाले से और एक गजल के चंद से। तो अर्ज करती हूँ, शेर अर्ज करती हूँ। हवा ने बर्फ से कुछ अनबनी तो की होगी। हवा ने बर्फ से, बर्फ बिजली को कहते हैं। हवा ने बर्फ से कुछ अनबनी तो की होगी। अब्र रोया है तो कुछ बात भी रही होगी। अब्र बादल को कहते हैं। तो हवा ने बर्फ से कुछ अनबनी तो की होगी। अब्र रोया है तो कुछ बात भी रही होगी। तो एक शेर के चंद मिसरे। चमन में खार जो फिर से खिले से लगते हैं। चमन में खार जो फिर से खिले से लगते हैं। किसी बहार की शय से मिले से लगते हैं। किसी बहार की शय से मिले से लगते हैं। किसी में दम नहीं लगता जो अपनी बात कहे। किसी में दम नहीं लगता जो अपनी बात कहे। यहाँ तो होंठ सभी के सिले से लगते हैं। यहाँ तो होंठ सभी के सिले से लगते हैं। तो ताल्लुकात कभी टूट तो नहीं सकते। ताल्लुकात कभी टूट तो नहीं सकते। बहुत दिनों से मगर फासले से लगते हैं। बहुत दिनों से मगर फासले से लगते हैं। तो जरूर प्यार के आईने में बाल आया है। जरूर प्यार आईने में बाल आया है। हमारे बोल जो उनको गिले से लगते हैं। हमारे बोल जो उनको गिले से लगते हैं। तो न जाने कौन सी मंजिल पे प्यार ले आया। न जाने कौन सी मंजिल पे प्यार ले आया। सितम किसी के वफा के सिले से लगते हैं। सितम किसी के वफा के सिले से लगते हैं।
मेरी मुराद है चलते हुए सितारों से, मेरी मुराद है चलते हुए सितारों से, भटकते फिरते हुए काफिले से लगते हैं, भटकते फिरते हुए काफिले से लगते हैं। और मक्ता कर रही हूँ, मोहब्बतें तो हुई हैं ख्यालो ख्वाब है गुल, मोहब्बतें तो हुई हैं ख्यालो ख्वाब है गुल, शिकारतों की यहाँ सिलसिले से लगते हैं। शिकारतें नफरत को कहते हैं, तो मोहब्बतें तो हुई हैं ख्यालो ख्वाब है गुल, शिकारतों के यहाँ सिलसिले से लगते हैं। तो चमन में खार जो फिर से खिले से लगते हैं, बाहर की किसी शय से मिले से लगते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत सुंदर। बहुत खूबसूरत गुरदीप गुल जी, जो आपने इस मंच पर हमारे साथ अपने कुछ हमारे साथ साझा किए हैं। और इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ इस मंच पर मौजूद हैं विजय कपूर जी। विजय कपूर जी, आपका इस मंच धन्यवाद पर भाई हार्दिक स्वागत है। जी। मैं 3 छोटी कविताएं पेश कर रहा हूँ। पहली है, समय तुम्हें भोग रहा है, क्यों तुम्हारे अंदर से बाहरी दबावों के बिंब उभरते हैं, क्यों तुम्हारे अंदर से बाहरी दबावों के बिंब उभरते हैं, तुम्हारा स्थापत्य क्या है, किन जड़ों से है जुड़ाव तुम्हारा, किन जड़ों से है जुड़ाव तुम्हारा, आत्मीयता को तुम देखते हो शक की निगाह से, दूसरी ओर लहराता चैन का मर्म छू पाने में रह जाते हो अक्षम, रह जाते हो अक्षम, कितना जलते हो तुम उस पड़ोसी से जिससे गलबहियां डाल रोज 6 किलोमीटर की सैर करते हो, तुम खुश रहते हो बोगनविलिया की सरसराहट से जो घुटन भरे मौसम में एसी की हवा से हिलता है, पर कौन सी खुशबू है जो भरती है तुम्हारे नथुनों में नफरत, कौन सी खुशबू है जो भरती है तुम्हारे नथुनों में नफरत, सदियों से तुम ही हो मतभेद के पर्याय, बिना रुके बिना थमे समय तुम्हें भोग रहा है, बिना रुके बिना थमे समय तुम्हें भोग रहा है, मन से मिठास का दोहन क्यों नहीं करते, जीवन को जीवन सा ग्रहण क्यों नहीं करते, जीवन को जीवन सा ग्रहण क्यों नहीं करते। और दूसरी कविता है, अपनी सधी भूमिका में दुखांत, कि हवा में घुटन है, हवा में घुटन है, दबाव है फेफड़ों पर, सांस फूल रही है, दुख से निजात कहां, जीवन की तमाम बाजीगरी में वो उठाता रहता है अपना फन, जीवन की तमाम बाजीगरी में वो उठाता रहता है अपना फन, खाता रहता है उलट वांसियां, संभावनाओं से नहीं निकलता है कोई निष्कर्ष, संभावनाओं से नहीं निकलता है कोई निष्कर्ष, शेष स्मृतियों में जीवन के कई पन्नों में अलग अलग तरह की छटपटाती है भूख, और आता है नजर दुखांत अपनी सधी भूमिका में तटस्थ, और अंत में उसी के अंतस से कि तुम परंपरा के विरुद्ध रहे, तुम परंपरा के विरुद्ध रहे, अपनी महिमा के लिए कुछ नहीं किया तुमने, तुम परंपरा के विरुद्ध रहे, अपनी महिमा के लिए कुछ नहीं किया तुमने जिसे खंडित किया जा सके, जिस प्रवेश से उपजती है लाल फीता शाही, उसी के अंतस से उपजता है तुम्हारा विद्रोह, जिस प्रवेश से उपजती है लाल फीता शाही, उसी के अंतस से उपजता है तुम्हारा विद्रोह, जनपथ पर कुलांचे भरता हुआ, जनपथ पर कुलांचे भरता हुआ, जहां बैठे गिरगिट के बच्चे चित्रकारी में भाग ले रहे होते हैं, जहां बैठे गिरगिट के बच्चे चित्रकारी में भाग ले रहे होते हैं, तुमने जो भी खोदा खोजा, तुमने जो भी खोदा खोजा, सब का सब
सफेद स्याह के दायरे में। तुमने जो भी खोदा खोजा सबका सब सफेद स्याह के दायरे में करता है व्यवस्था पर गहरी चोट, करता है व्यवस्था पर गहरी चोट। खोजे नहीं मिलेगा तुम में कोई खोट, खोजे नहीं मिलेगा तुम में कोई खोट। बहुत धन्यवाद। बहुत खूबसूरत विजय कपूर बहुत जी, जो बढ़िया, आपने बहुत हमारे बढ़िया जी। मंच पर अपनी रचनाएं साझा की, आपका अच्छा। बहुत बहुत धन्यवाद। इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ इस मंच पर मौजूद हैं कृष्णा गोयल जी। कृष्णा गोयल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच पर। बहुत बहुत धन्यवाद सुरेश जी, और मैं आपको वंदन अभिनंदन आपको करती हूँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मेरे को इस मंच पर इनवाइट किया। पहली बार मैं इस मंच पर आई हुई हूँ। सभी को, सभी श्रोताओं को नमस्कार, वंदन अभिनंदन। मैं अपना आजकल क्योंकि सावन है, तो सावन में मैंने शिव भगवान को याद किया है। उससे पहले मैं 2 लाइनें कहना चाहूंगी। मेरी सादगी मुझे बेनाम रखती है, मेरी सादगी मुझे बेनाम रखती है। जरा सा अकड़ जाऊं तो मशहूर हो जाऊं। मेरी कविता है, हे शिव, हे शिव, हे शिव शंकरा, हे शिव, हे शिव शंकरा, आज तू फिर जरा मुस्कुरा। हे शिव, हे शिव शंकरा, आज तू फिर जरा मुस्कुरा। जय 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 शिव शंकर, जय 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 शिव शंकर, आज फिर हो नाद भयंकर। जय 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 शिव शंकर, आज फिर हो नाद भयंकर। जाग जाएं सब रहबर, जाग जाएं सब रहबर, हो जाए सबको खबर। ज्ञान का ऐसा सागर बहा, हे शिव, हे शिव शंकरा, आज तू फिर से मुस्कुरा। बजा डमरू, बजा डमरू, त्रिशूल उठा, बजा डमरू, त्रिशूल उठा, देशभक्ति का मार्ग दिखा। बजा डमरू, त्रिशूल उठा, देशभक्ति का मार्ग दिखा। जो भटक गए हैं पथ से, उनको रास्ता दिखा। शक्ति जागरण का बिगल बजा, शक्ति जागरण का बिगल बजा। हे शिव, हे शिव शंकरा, आज तू फिर से जरा मुस्कुरा। लगे हम मीठे, बने हम मीठे हर जीवाणु के लिए, बने हम मीठे हर जीवाणु के लिए, पर विषैले सांप विषाणु के लिए। बने हम मीठे हर जीवाणु के लिए, पर विषैले सांप विषाणु के लिए। बहा दे देशभक्ति की गंगा, बहा दे देशभक्ति की गंगा, हर प्राणी हर प्राणु के लिए। जगा शंख सब, बजा शंख सबको जगा, बजा शंख सबको जगा। हे शिव, हे शिव शंकरा, आज फिर जरा मुस्कुरा। तांडव फिर दिखा दे तू, तांडव फिर दिखा दे तू, विष विषधर का चखा दे तू। हे शिव, तांडव फिर से दिखा दे तू, विष विषधर का चखा दे तू। ठंडा पड़ गया जो खून, ठंडा पड़ गया जो खून, उसका स्वाभिमान जगा दे तू। हे नंदीधर नंदी घुमा, हे शिव, हे शिव शंकरा, आज तू फिर जरा मुस्कुरा, आज तू फिर जरा मुस्कुरा। धन्यवाद। बहुत खूबसूरत कृष्णा गोयल जी, आपने जो यहाँ भक्ति भाव से परिपूर्ण अपनी रचना इस मंच पर हमारे बहुत साथ साझा धन्यवाद जी, बहुत इसके लिए धन्यवाद। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ इस मंच पर मौजूद है साहिल सिंह जी। साहिल, बहुत बहुत धन्यवाद सुरेश जी। उपस्थित सभी लोगों को मेरा बहुत ही सेहतमंद आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार। तो बहुत लंबे वक्फे बाद आप सब लोगों से मुखातिब हुआ हूँ। तो कुछ लोगों से मेरा परिचय रहा है और कुछ लोगों के नए चेहरे। तो ज्यादा वक्त न लेते हुए बगैर किसी तमहीद के गजल का मतला देखें। टूटे दिल की रिहाइश हो रही है, टूटे दिल की रिहाइश हो रही है, लफ्जों में उसकी नुमाइश हो रही है। टूटे दिल की रिहाइश हो रही है, लफ्जों में उसकी नुमाइश हो रही है। शेर देखें, सुना है बाजार में मलहम बेचता है वो,
सुना है बाजार में मलहम बेचता है वो, तब से बस दर्द की ही ख्वाहिश हो रही है। सुना है बाजार में मलहम बेचता है वो, तब से बस दर्द की ही ख्वाहिश हो रही है। और ये शेर देखें, एक सफर मेरा जब पूरा हो गया है, एक सफर मेरा जब पूरा हो गया है, नए सफर की तभी तो गुंजाइश हो रही है। एक सफर मेरा जब पूरा हो गया है, नए सफर की तभी तो गुंजाइश हो रही है। लबों पर तबस्सुम तो चाहते हैं सब, खासियत, लबों पर तबस्सुम तो चाहते हैं सब, पहली दफा अश्कों की फरमाइश हो रही है। लबों पर तबस्सुम तो चाहते हैं सब, पहली दफा अश्कों की फरमाइश हो रही है। रखो हौसला कि नसीब मुस्कुराएगा एक दिन, रखो हौसला कि नसीब मुस्कुराएगा एक दिन, अपने मन को मेरी ये समझाइश हो रही है। रखो हौसला कि नसीब मुस्कुराएगा एक दिन, अपने मन को मेरी ये समझाइश हो रही है। और ये मक्ते का शेर देखें, दर्द की कलम से अल्फाज निकल रहे साहिल, दर्द की कलम से अल्फाज निकल रहे साहिल, माँ की कोख से बच्चे की पैदाइश हो रही है। दर्द की कलम से अल्फाज निकल रहे साहिल, माँ की कोख से बच्चे की पैदाइश हो रही है। टूटे दिल की रिहाइश हो रही है, लफ्जों में उसकी नुमाइश हो रही है। बहुत बहुत धन्यवाद। वाह, बहुत अच्छे। बहुत खूबसूरत साहिल सिंह जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आपने हमारे बहुत साथ बहुत जो धन्यवाद। अपनी रचनाएं इस मंच पर साझा की उसके लिए। और बहुत बहुत इसके धन्यवाद। बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ इस मंच पर मौजूद हैं कवित्री संतोष गर्ग जी। संतोष गर्ग जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच पर। धन्यवाद आदरणीय पुष्पाकर जी। आप मन की चौपाल माध्यम से हम सभी को जोड़ कर रखते हो, सभी कवियों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। तो आपको बहुत बहुत बधाई देती हूँ। और साथ ही मैं मन की चौपाल के नाम से 2 पंक्तियां बोलना चाहूंगी। मन की चौपाल है कवियों के संग में, मन की चौपाल है कवियों के संग में, अब भाव बिखरेंगे हर एक रंग में, अब भाव बिखरेंगे हर एक रंग में। कवितावली की क्या कहें, कवितावली की क्या कहें, हर दिल में चर्चा है। कवितावली की क्या कहें, हर दिल में चर्चा है। फूलों सी खुशबू है, फूलों सी खुशबू है पन्नों के दर्शन में, फूलों सी खुशबू है मन की चौपाल है कवियों के संग में। ये 2 पंक्तियां मैंने कवितावली और मन की चौपाल के लिए लिखी थी। तो मन की कवितावली के बारे में हम सब जानते ही हैं कि अब हमारे आदरणीय सुरेश पुष्पाकर जी उसके मुख्य संपादक हैं। उन्होंने जो इसकी सारी डिजाइनिंग की है, जो बहुत ही सुंदर ढंग से है। हम सबने अपनी कविताएं दी हैं उसमें। और एक चंद 1 मिनट की और छोटी सी रचना है। नाते, सिर्फ तुम हो, सिर्फ तुम हो जो मुझे देखते हो, सिर्फ तुम हो जो मुझे देखते हो, सिर्फ तुम हो जो मुझे सुनते हो। एक तुम ही तो हो जो मुझे कुछ कहने का अवसर देते हो, एक तुम ही तो हो जो मुझे कुछ कहने का अवसर देते हो। तुम ही तो हो, तुम ही तो हो जो लग जाते हो मेरे सीने से, तुम ही तो हो जो लग जाते हो मेरे सीने से। तृप्त हो जाती हूँ मैं, तृप्त हो जाती हूँ मैं, फिर कुछ भी पाना शेष नहीं रह जाता। तृप्त हो जाती हूँ मैं, फिर कुछ भी पाना शेष नहीं रह जाता। तुम्हारी चाहत में छिपे हैं, तुम्हारी ही चाहत में छिपे हैं सभी रिश्तों के पूर्ण रूप, सभी रिश्तों के पूर्ण रूप। बस इतनी सी मेरी ये रचना है।
धन्यवाद जी। बहुत खूबसूरत संतोष गर्ग जी, आपकी रचना जो आपने इस मंच पर हमारे साथ साझा की, बहुत बढ़िया आपका संतोष जी, बहुत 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 बढ़िया। धन्यवाद। इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ इस मंच पर मौजूद हैं आरपी मल्होत्रा जी। आरपी मल्होत्रा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे आपने पहली बार इस मंच पर आने की संस्कृति दी। मेरी जो आज की कविता है उसका शीर्षक है तन्हाई। जब तन्हाई का आलम होता है, जब तन्हाई का आलम होता है, जब कोई संग नहीं होता है, तभी कहाँ अकेला होता, तभी कहाँ अकेला होता हूँ। भीतर कोलाहल होता है, बातें खुद से करता हूँ, बातें खुद से करता हूँ, मेरा खुद से मिलना होता है। मुझे भीड़ से अलग ले जाती है तन्हाई, खुद से मुझे मिला। मुझे भीड़ से अलग ले जाती है तन्हाई, खुद से मुझे मिलाती है। जब नहीं होता कोई आसपास, जब नहीं होता कोई आसपास, ना कोई आहट ना कोई आभास, बस मैं या फिर मेरे श्वास, तब दिया बाती बुझ जाती है, तब और अंधेरा होता है, मुझे अंधेरे में जीना सिखाती है तन्हाई, मुझको मुझे मिला। जीवन में चला अकेला था, जीवन में चला अकेला था, मुश्किलों का रेला पेला था, कुछ किस्मत ने खेल भी खेला था। कहीं जीत हुई कहीं हार हुई, कभी डूबी नैया कभी पार हुई। नाकामियों की याद दिलाती है, नाकामियों की याद दिलाती है, तन्हाई खुद से मुझे मिलाती है। तन्हाई का जब बालम होता है तो उस टाइम आप खुद से क्या क्या बातें करते हो, इसका दर्शन मैंने इसमें दिया है। जब खुद से बातें करता हूँ फिर ग्लानि से नहीं डरता, जब खुद से बातें करता हूँ फिर ग्लानि से नहीं डरता हूँ। ना कोई अहम ना कोई अहंकार, बस मैं ही जज मैं ही गुनाहगार, बस मैं ही जज मैं ही गुनाहगार। नई ऊंचाइयां छूने की फिर राह नहीं मिल जाती है, तन्हाई खुद से मुझे मिला। तन्हाई खुद से मुझे मिलाती है जब पट यादों के खुलते हैं, जब पट यादों के खुलते हैं, कुछ कहते हैं कुछ सुनते हैं, कुछ बिछुड़ गए कुछ छिटक गए, कुछ बिछुड़ गए कुछ छिटक गए, कुछ याद रहे कुछ भूल गए, जो वक्त गर्दिश की धूल हुए, उन अपनों से मिलवाती है, तन्हाई खुद से मुझे मिलाती है। जब अपने कभी सताते हैं, जब अपने कभी सताते हैं, मन को चोट पहुंचाते हैं, फिर अंदर से मैं टूटता हूँ, तन्हाई से बातें करता हूँ, अब अपने आप से पूछता हूँ। जब अंदर से मैं टूटता हूँ, तन्हाई में जब मैं बातें करता हूँ, अपने आप से पूछता हूँ, झूठ से पर्दा हटाती है, अपनों की पहचान कराती है, तन्हाई खुद से मुझे मिलाती है। जब सपनों के महल बनाता हूँ, जब सपनों के महल बनाता हूँ, आसमान में उड़ूं कभी धरती पर गिर जाता हूँ, वही सपने राह दिखाते हैं, राह जीने की बतलाते हैं, संभाले कभी गिराती है, तन्हाई खुद से मुझे मिलाती है, तन्हाई खुद से मुझे मिलाती है। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत खूबसूरत आरपी मल्होत्रा जी, आपकी रचना हमारे साथ साझा करने के लिए इस मंच पर आपका बहुत बहुत बढ़िया बहुत सर, बहुत धन्यवाद। बढ़िया। इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ इस मंच पर जुड़ी हैं किरण पांडे जी। किरण पांडे जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच पर। जी, मन के चौपाल में सबको मैं सादर अभिवादन करती हूँ। एक छोटी सी गजल लेके आप लोग के बीच उपस्थित हुई हूँ। मतलब है, आदत दिलों के साथ कुछ सजती चली गई, आदत दिलों के साथ कुछ सजती चली गई, झूठी हंसी ये जिंदगी हंसती चली गई, झूठी हंसी ये जिंदगी हंसती चली गई। रौनक बहार की जो कभी रूठ कर गई, रौनक बहार की जो कभी रूठ कर गई, बिगड़ी हुई जो बात थी बनती चली गई, बिगड़ी हुई जो बात थी बनती चली गई, झूठी हंसी ये जिंदगी हंसती चली गई, दिल में छिपा के रख लिया पर दर्द क्या कहे, दिल में छिपा के रख लिया हर दर्द क्या कहे,
हर अक्स आरसी ये दिखाती चली गई, हर अक्स आरसी ये दिखाती चली गई, बिगड़ी हुई जो बात थी बनती चली गई, झूठी हंसी ये जिंदगी हंसती चली गई, मांगी दुआ खुदा से वो पूरी नहीं हुई, मांगी दुआ खुदा से वो पूरी नहीं हुई, फिर भी इबादतों को निभाती चली गई, फिर भी इबादतों को निभाती चली गई, हम राह साथ है तो कमी क्या रही मुझे, हम राह साथ है तो कमी क्या रही मुझे, ख्वाबों के जश्न जी मनाती चली गई, ख्वाबों के जश्न जी मनाती चली गई, झूठी हंसी ये जिंदगी हंसती चली गई, दिल जख्म खा के बैठ गया आंख में नमी, दिल जख्म खा के बैठ गया आंख में नमी, चलनी थी जिंदगी तो चलती चली गई, चलनी थी जिंदगी तो चलती चली गई, भाई न शहर की ये हवा रोशनी, भाई न शहर की ये हवा रोशनी, आकर यहाँ फरेब में हंसती चली गई, आकर यहाँ फरेब में हंसती चली गई, झूठी हंसी ये जिंदगी हंसती चली गई, जब सच कहा कभी जो ओ महंगा पड़ा मुझे, जब सच कहा कभी तो ओ महंगा पड़ा मुझे, यूं जिंदगी थकी सी, यूं जिंदगी थकी सी संभलती चली गई, यूं जिंदगी थकी सी संभलती चली गई, आखिरी शेर है, जो था किरण के पास वो आज वो नहीं, जो था किरण के पास नहीं आज वो रहा, जो था किरण के पास नहीं आज वो रहा, अपना हर एक चैन लुटाती चली गई, झूठी हंसी ये जिंदगी हंसती चली गई। धन्यवाद सर। आपका बहुत बहुत धन्यवाद किरण पांडे जी, आपकी खूबसूरत रचना हमारे साथ इस मंच पर साझा करने के लिए। इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ इस मंच पर मौजूद हैं मंजुषा राजा भोज। मंजुषा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच पर। यहाँ पर उपस्थित सभी माननीय गण लोगों को मेरा सादर नमन। मैं आज अपनी जो रचना प्रस्तुत कर रही हूँ, मेरी रचना का शीर्षक है बस इतनी सी बात। भूत भविष्य की बातों में खुद को न यूं उलझाओ तुम, जो है बस इसी आज में है, बस इतनी सी बात अपने मन को बतलाओ तुम, बाकी बातों में क्या रखा है, यूं उलझनों में खुद को न उलझाओ तुम, इन बातों से कब किसी को होता है कुछ हासिल, बस औरों की तरह अवसाद से घिर कर रह जाओगे तुम। दुनिया में है कई तरह के लोग यहाँ, बात बात में होड़ लगी है, लेकिन इस भीड़ का हिस्सा न खुद को बनाओ तुम।
सबका अपना एक अलग वजूद है, बस अपनी काबिलियत पर कर भरोसा, अपनी मंजिल की ओर आगे कदम बढ़ाओ तुम। ऊपर बैठा देख रहा सब, कुछ फैसलों की डोर उनके हाथों में देकर जीवन पथ पर अपने आगे बढ़ जाओ तुम। जिंदगी की किताब में जो है दुख दर्द और उलझन के पन्ने, उन पन्नों की पतंग बनाकर आसमान में उड़ाओ तुम। बस इस तरह अपनी सारी उलझनों से पीछा छुड़ाओ तुम। यही खुशहाल जिंदगी का राज है, मंजू की लेखनी से बस इतनी सी बात समझ जाओ तुम, बस समझ जाओ तुम। धन्यवाद। बहुत खूबसूरत मंजूषा राजाभोज जी, आपने हमारे साथ इस मंच पर अपनी जीव रचना साझा। और इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ इस मंच पर जुड़े हैं एस.एल. धवन जी। एस.एल. धवन जी, आपका। मैं अपनी गजल पेश कर रहा हूँ। हमसे अगर है प्यार तो मिलते रहा करो। हमसे अगर है प्यार तो मिलते रहा करो। हमसे अगर है प्यार तो मिलते रहा करो। दरकार है बाहर तो मिलते रहा करो। मिलते रहा करो। हो लाख मन मुटाव मगर फिर भी जिंदगी। हो लाख मन मुटाव मगर फिर भी जिंदगी करनी है खुशगवार तो मिलते रहा करो। मिलते रहा करो। गुस्सा गिला दबा के हुआ कब रफा दफा। हुआ कब रफा दफा। दिल में होगर गुबार तो मिलते रहा करो। दिल में होगर गुबार तो मिलते रहा करो। दुनिया तुम्हें दिखाएगी महताब में भी दाग। दुनिया तुम्हें दिखाएगी महताब में भी दाग। हम पर है एतबार तो मिलते रहा करो। हम पर है एतबार तो मिलते रहा करो। माना नहीं है दोस्त वो दुश्मन भी तो नहीं। माना नहीं है दोस्त वो दुश्मन भी तो नहीं। खाता नहीं वो खार तो मिलते रहा करो। खाता नहीं वो खार तो मिलते रहा करो। रहते हो दूर दूर मगर रहते हो दूर दूर जताते हो दोस्ती। रहते हो दूर दूर जताते हो दोस्ती। बनना है गम गुसार तो मिलते रहा करो। बनना है गम गुसार तो मिलते रहा करो। और मख्तार से
त्योहार हो कोई भी, खुशी बांटिए कमल। त्योहार हो कोई भी, खुशी बांटिए कमल। होना है खुमार तो मिलते रहा करो, हमसे अगर है प्यार तो मिलते रहा करो। दरकार है बाहर तो मिलते रहा करो। बहुत अच्छे। और बढ़िया, छोटा सा बहुत बहुत गीत बढ़िया। पेश, खूबसूरत एक छोटा सा गीत पेश एस.एल. करना धवन चाहता जी, हूँ, आपका बहुत अगर बहुत इजाजत हो धन्यवाद तो। हमारे साथ इस मंच पर अपनी रचना साझा करने के लिए। बहुत और इसके बढ़िया। बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ इस मंच पर जुड़ी हैं कवित्री सारिका धूपर जी। सारिका जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच पर। नमस्कार सर। इस मंच पर मुझे जोड़ने के लिए आपका बहुत बहुत आभार। मेरी कविता है प्यार का पैटर्न। तो मैं कविता पाठ शुरू करती हूँ। तुम शिकायत करते हो कि मैं अब शिकायत नहीं करती। तुम अक्सर ये शिकायत करते हो कि मैं अब शिकायत नहीं करती। मोहब्बत करती हूँ मगर इजहार नहीं करती। आवाज में खनक सुनाई देती है मगर आंखों में चमक दिखाई नहीं देती। हाँ, बेझिझक शिकायत करती थी तब, तुम पर अपना हक समझती थी जब। मुझे लगता था मेरी शिकायत करना तुम्हें अच्छा लगता है और तुम पर हक जताना मुझे अच्छा लगता था। फिर मालूम हुआ तुम्हें तो अच्छा लग जाता है जब कोई भी तुम पर हक जताता है। तुम्हें हर किसी के हक के दायरे में बने रहना अच्छा लगता है। ये शौक है तुम्हारा, आदत है तुम्हारी, किसी की भी शिकायत का पात्र बनना और बने रहना। ये तुम्हारे प्यार का पैटर्न है। महसूस हो गया मुझे कि मैं इस पैटर्न का महज एक हिस्सा थी। मैं सब कुछ देखती रहती, मैं सब कुछ समझती, बस कुछ भी कहती नहीं। मैं कुछ कहती नहीं थी और तुम सोचते रहे मैं कुछ भी समझती नहीं। तुम्हारे किसी भी प्रकार के पैटर्न रचने से मुझे शिकायत नहीं। दिल में अब भी प्यार का एहसास है और शिकायत करने को ये दिल बेकरार है। मगर इस पैटर्न की महज एक कड़ी बनना, इससे मुझे इनकार है। इससे मुझे इनकार है। बहुत खूब सर। और एक छोटी सी कविता और। अनिवार्य बदलाव। समय की चाल बदलती है, ब्रह्मांड में चांद तारों की जगह बदल जाती है। समय की चाल बदलती है, ब्रह्मांड में चांद तारों की जगह बदल जाती है। ग्रहों के आंकड़े भी बदलाव के अधीन रहते हैं। दिन के बाद रात और रात के बाद दिन समय चक्र के अनुसार बदलते रहते हैं। हफ्ते बीतते हैं, महीने बदलते हैं, साल बदलते हैं, युग बदल जाते हैं। सभ्यताओं में निरंतर बदलाव होते हैं। लोगों के दिल बदलते हैं, मौसम बदलते हैं। मगर मेरे दिल का मौसम वो कभी भी नहीं बदलता। स्थगित रहे सब कुछ बदलते हुए बस देखता रहता है। बदलाव की तीव्र इच्छा लंबे अरसे से मन में हिचकोले ले रही है। दिल में दबी ख्वाहिशें बारिश की बूंदों से बरस जाना चाहती हैं और अपनी खुद की जमीन पा लेना चाहती हैं। ये बदलाव हो जाए अगर, ये बदलाव हो जाए अगर, जिंदगी नवजीवन पा जाए, शायद मेरी भी कहानी बदल जाए। शायद मेरी भी कहानी बदल जाए।
शायद। बहुत खूबसूरत सारिका धूपर जी, आपने जो रचनाएं हमारे साथ इस मंच पर साझा की उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ इस मंच पर मौजूद हैं अनुरानी शर्मा जी। अनुरानी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच पर। बहुत बहुत आभार सर, मुझे मंच पे आमंत्रित करने के लिए। और मंच पे जितने भी बड़े बैठे हैं उनको प्रणाम करती हूँ और अपनी रचना रखती हूँ जो कवितावली में ही प्रकाशित हुई थी एक पिछले अंक में। सबसे कम गम किसके हैं, इसका शीर्षक है। ये गीतनुमा कविता है तो थोड़ा सा गा के सुनाती हूँ आपको। सबके अपने दर्द है यारो, सबके अपने दर्द है यारो, सबके अपने किस्से हैं, सबके अपने दर्द है यारो, सबके अपने किस्से हैं। तुम ना ये अंदाज लगाओ, तुम ना ये अंदाज लगाओ, सबके कम गम किसके हैं, गम तो सबके हिस्से हैं, गम तो सबके हिस्से हैं। किसी को आता है आंसू से अपने दर्द को जतलाना, किसी को पर्वत पीड़ा का पड़ता है मन में दफनाना। सबकी अपनी नाजुक नज़्में, सबकी अपनी नाजुक नज़्में, सबके टूटे मिसरे हैं। तुम ना ये अंदाज लगाओ, सबसे कम गम किसके हैं, गम तो सबके हिस्से हैं। वक्त की लहरों में सब का ही कुछ खोया कुछ छूटा है, कभी ना कभी मन सब का ही चटका थक कर टूटा है। अंधियारे से घिरी राह पर, अंधियारे से घिरी राह पर, सबके जीवन भटके हैं। तुम ना ये अंदाज लगाओ, सबसे कम गम किसके हैं, गम तो सबके हिस्से हैं। गर हो पाए तो दो पल को सुन लेना तुम पर पीर कोई, गर हो पाए तो दो पल को सुन लेना तुम पर पीर कोई, गर मरहम ना दे पाओ तो जख्म ना देना चीर कोई। सबकी आंखें बाढ़ हुई, सबकी आंखें बाढ़ हुई हैं, सब्र बांध भी चटके हैं। तुम ना ये अंदाज लगाओ, सबसे कम गम किसके हैं, गम तो सबके हिस्से हैं, गम तो सबके हिस्से हैं। हाँ, सबके अपने दर्द है यारो, सबके अपने किस्से हैं, सबके अपने किस्से हैं, हम तो सबके हिस्से हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बहुत खूबसूरत अनुरानी शर्मा जी, बहुत आपने बहुत आभार सर, जो थैंक यू सो मच। अपनी रचना यहाँ इस मंच पर हमारे साथ साझा की उसके लिए। और हाँ इसके बाद अब हम आमंत्रित करना चाहते हैं, हमारे साथ मंच पर मौजूद हैं गणेश दत्त जी। गणेश दत्त जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच पर।
बहुत धन्यवाद और सभी कवि मित्रों को मेरा प्रणाम अभिवादन। मैं जो कविता प्रस्तुत कर रहा हूं उसका शीर्षक है रामायण से सीखो। तो लीजिए प्रस्तुत है। रामायण से सीखो कैसे जीवन जिया जाता है, जो अनुसरण करे मर्यादा पुरुषोत्तम बन जाता है, पुरुषोत्तम बन जाता है। राम कथा का जीवन दर्शन खुद जो भी अपनाता है, हर प्रसंग जीवन उपयोगी ज्ञान बांटता जाता है। राजा दशरथ 3 रानियां संतति बिना दुख पाते हैं, शरणागत हो गुरु कृपा से 4 पुत्र हो जाते हैं। गुरुवर बनते जाते माध्यम कष्ट दूर हो जाते हैं, बिनु गुरु ज्ञान के कर्म किए जो निष्फल से हो जाते हैं। मात पिता की आज्ञा पाकर ऋषि संग आश्रम जाते हैं, राक्षस मार भय मुक्त ऋषि कर वरदानों को पाते हैं। गुरुवर संग धनुष यज्ञ में तोड़ धनुष सीता पाई, राम प्रभु से सीखा हमने गुरु महिमा बड़ी अधिकाई। मात पिता का वचन निभाया 14 वर्ष बन जाते हैं, सारे जग को सुखी बनाने रावण को मार गिराते हैं। सुखी प्रजा मन वांछित फल पा दुआओं के पुष्प चढ़ाती है, शुभ कामनाएं दुआएं पाकर राम शक्ति बढ़ जाती है। कई प्रसंग हैं रामायण में सीख बड़ी दे जाते हैं, बलशाली जब बने संयमी कष्ट कहाँ तब आते हैं। 5 विकारों का त्याग करे जो नरक कहाँ फिर जाते हैं, क्रोध अहंकार काम वासना विनाश की राह दिखाते हैं। पीछे बुरा सामने अच्छा ऐसे लोगों से दूर रहें, सच्ची और सही बात करे ऐसे मित्रों के संग जाएं। अज्ञान सभी रोगों की जड़ है, व्याधि शूल उपजाते हैं, काम है वात लोभ है कफ क्रोध पित्त कहलाते हैं। दरिद्रता जैसा दुख न होए संत मिलन से सुख आए, मनसा वाचा कर्मणा अच्छे संतों को बस ये भाई। सामाजिक समरसता जग में सबके लिए जरूरी हो, मिलजुल कर सब काम करें फिर सबकी मंशा पूरी हो। जो भी जनहित कर्म करेगा सबकी दुआएं पाएगा, सीखो भाई रामायण से जीवन सुखमय हो जाएगा। रामायण से सीखो कैसे जीवन जिया जाता है, जो अनुसरण करे मर्यादा पुरुषोत्तम बन जाता है, पुरुषोत्तम बन जाता है। बहुत खूबसूरत गणेश दत्त जी, आपने रामायण का पूरा सार जो इस मंच पर हमारे साथ रखा, साझा किया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और बहुत खूबसूरत आपने लिखा है ये, इसके लिए मैं आभार प्रकट करता हूँ कि ये मंच पर आपने साझा किया। रामायण से सीखो और इसका जो शीर्षक था। और इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूँगा गीता मिश्रा जी हमारे साथ जुड़ी हैं इस मंच से। गीता मंजरी मिश्रा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत। नमस्कार पुष्पाकर जी, बहुत धन्यवाद आपको। और सभी सम्माननीय संपादक मंडली को भी मेरा नमन एवं वंदन, और सारे कवियों को। आज सावन, आषाढ़ और सावन में बारिश हो रही है सब जगह में, तो चलिए हम लोग भी थोड़े बारिश में भीगते हैं। पावस आई आई रे, मेरी कविता। अब बरसे तब बरसे बादल, पावस आई आई री,
चमक दामिनी दमक रही है, मोर के पाँव में घुंघरू री। घोर घंट मादल बजाकर गरजे बादल बाबरे, काले कजरे बांध गजरे, पावस आई आई री। फुलसी सरिता छिपता सबिता, सात रंग आकाश भरा, थर थर भीगी हरी पत्तियों को सरसर पावन सताई री। भीगा पनघट भीगा आंगन, खाली है कलसी गगरी, पनिया भरने जाएं कैसे, भीगेगी अंगिया सारी री, पावस आई आई री। सास ननदिया क्षुधा से आतुर, यमुना तट पर चातुर नटवर, गीली लकड़ी आग न धरी, हारी राधिका हारी री। बूंद पड़ी बिल के अंदर में, सांप छछुंदर भीगे भागे, प्रणय नगर में चातक जोड़ी, पावस की बलिहारी री। भीगे पंख पकेरु झांके, अंतहीन आंधी के पीछे, खेत खलिहान अमृत पावे, ढूंढे चांद चकोरी री। में मटक मटक हंसिनी पग रखती, कहीं बिरहिन बाट जोहती, करबट लेती हरात जागती, आंखों में भर बारी री। कोई दिखा करता अभिसार, कोई और किसी का सूना द्वार, खोना पाना हंसना रोना, कुछ मिलना कुछ देकर आना, कहीं धूप कहीं परछाई, यही जगत की रीत री, पावस आई आई री। धन्यवाद। बहुत खूबसूरत गीता मंजरी मिश्र जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ अपनी रचना इस मंच पर साझा करने के लिए। इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूंगा, हमारे साथ कवि जुड़े हैं ललित गरवा जी। ललित गरवा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच पर। धन्यवाद पुष्पाकर जी, और मैं दिल से तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे इस मंच पर अपनी कविता पेश करने का मौका दिया, और यहाँ पर मौजूद सभी आदरणीय व्यक्तियों को सादर प्रणाम और अभिनंदन। शीर्षक दिया है, मैं फिर से वापस आऊंगा। वतन से वफा वो कुछ इस कदर निभा गए, मोहब्बत के ही दिन वतन पर जान लुटा गए। मशगूल था सारा जहां जहां फूलों की बारिश में, मशगूल था सारा जहां जहां फूलों की बारिश में, वतन के रखवाले खुद अपने ही लहू से नहा गए। कैसा दर्दनाक वो मंजर रहा होगा, खून से लथपथ हर वीर रहा होगा। भूल ना जाना तुम उनकी शहादत को, जिनकी शहादत का रंग इस धरती पर गिरा होगा। मस्ती का वो पल था और गीत गुनगुना रहे थे, मौत से बेखबर मेरे वीर चले जा रहे थे। फिर एक धमाका और सब कुछ तबाह हो गया। शेरों का झुंड टुकड़ों में कहीं खो गया। तबाह हो गया हर वो सपना जो बूढ़ी आंखों ने सजाया होगा, वो चित्र जो एक मासूम ने अपने पापा के लिए बनाया होगा। सूनी रह गई हर वो चौखट अपनों के इंतजार में, जिस चौखट को एक माँ ने अपने आंचल से सजाया होगा। उधर खुश था दुश्मन कि अपने मंसूबों में कामयाब हो गया, उधर खुश था दुश्मन कि अपने मंसूबों में कामयाब हो गया। 72 हूरों से आज उसका भी मिलन हो गया। लेकिन गुमान ना था उसको, लेकिन गुमान ना था उसको कि मेरे वो शेर क्या पा गए। लेकिन गुमान ना था उसको कि मेरे वो शेर क्या पा गए। जान लुटा दी वतन पर और शहीद कहला गए। ताउम्र सजदा किया जिस तिरंगे की शान में, ताउम्र सजदा किया जिस तिरंगे की शान में, कफन भी मिला तो उस तिरंगे में ही लिपट कर आ गए। वतन से वफा वो कुछ इस कदर निभा गए, मोहब्बत के ही दिन वतन पर जान लुटा गए। और अपने अंतिम क्षणों में मेरा वीर सिपाही यही सोच रहा होगा कि मौत का गम नहीं मुझको, सीने में एक मलाल रह गया। कि मौत का गम नहीं मुझको, सीने में एक मलाल रह गया। धोखे से मारा मुझको, दुश्मन मेरा कायर रह गया। जो होता वार सामने से तो सीना छलनी कर देता, जो होता वार सामने से तो सीना छलनी कर देता। मिला देता मिट्टी में उसको, धरती में दफन कर देता। छीन लेता हर एक सांस उसकी, छीन लेता हर एक सांस उसकी, और जिंदगी से बेदखल कर देता। पर इस बार जो ना कर सका वो अगले जन्म में कर जाऊंगा। पर इस बार जो ना कर सका वो अगले जन्म में कर जाऊंगा।
इस मिट्टी का कर्ज चुकाने को मैं फिर से वापस आऊंगा, घर में घुसकर मारूंगा उनको, घर में घुसकर मारूंगा उनको और तिरंगा वहीं लहराऊंगा। मैं फिर से वापस आऊंगा, मैं फिर से वापस आऊंगा। जय हिंद। बहुत अच्छे ललित गरबा जी, आपने जो रचना हमारे साथ इस मंच पर धन्यवाद साझा सर। की उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उसके धन्यवाद बाद सर। मैं आमंत्रित करना चाहूंगा सुनील जोशी जी को। सुनील जोशी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस मंच पर। थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक यू सर। मेरी कविता का शीर्षक है खुद के लिए जिए तो क्या जिए भला। दिन बनाए इस कदर हसीन के खूबसूरत शाम ला सकें। दिन बनाए इस कदर हसीन के खूबसूरत शाम ला सकें। जीवन में अपने नई खुशियां नए आयाम ला सकें। दिन बनाए इस कदर हसीन के खूबसूरत शाम ला सकें। जीवन में अपने नई खुशियां नए आयाम ला सकें। और खुद को बनाए मजबूत इतना हर दिशा में, और खुद को बनाए मजबूत इतना हर दिशा में, ताकि जरूरत में हम किसी की काम आ सके। दिन बनाए इस कदर हसीन के खूबसूरत शाम ला सके। और खुद के लिए जिए तो क्या जिए भला। खुद के लिए जिए तो क्या जिए भला, भला दूसरे का ना किए तो क्या किए भला। खुद के लिए जिए तो क्या जिए भला, भला दूसरे का ना किए तो क्या किए भला। और इस कारण ही कर लें अच्छे काम दोस्तों, और इस कारण ही कर लें अच्छे काम दोस्तों, ताकि दुआओं में हम किसी की अपना नाम ला सकें। दिन बनाए इस कदर हसीन के खूबसूरत शाम ला सकें। खुद भी रखें हिम्मत, खुद भी रखें हिम्मत और दूसरों को भी हौसला दें। खुद भी रखें हिम्मत और दूसरों को भी हौसला दें। माना कि अंधेरा है बहुत, दीपक ही जला दें। खुद भी रखें हिम्मत और दूसरों को भी हौसला दें। माना कि अंधेरा है बहुत, दीपक ही जला दें। आशाओं और उमंगों से भरे रहें भरपूर सदा। आशाओं और उमंगों से भरे रहें भरपूर सदा, ताकि खुशियां हम अपने आसपास तमाम ला सकें। दिन बनाए इस कदर हसीन के खूबसूरत शाम ला सकें। जीवन में अपने नई खुशियां नए आयाम ला सकें। थैंक यू सर, थैंक यू। बहुत बहुत धन्यवाद सुनील जोशी जी, आपकी रचना जो आपने हमारे साथ इस मंच पर साझा की। और इसी के साथ इंडियन मीडिया वेलफेयर एसोसिएशन की तरफ से और अपनी तरफ से भी मैं सभी का धन्यवाद करता हूं जो मंच पर आज कवि उपस्थित हुए और उन्होंने अपनी रचनाएं इस मंच पर हमारे साथ साझा की। आप सबका बहुत बहुत